हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अनबीटन टेस्ट। मित्रों, अनबीटन टेस्ट में आज बनी रही है मगनी दाळनी इडली। एना माटे मैं अहीं पीળી छोड़ा वगरनी मगनी दाळ लीधी है अने एक वाडकी लीधी है। एने एक वासण में लई अने बराबर धोई अने 2 कलाक पलाળી लीधी है। 2 कलाक पछी आपणे हवे एने ग्राइंडरनी अंदर क्रश करी लईशुं, परंतु ए पहेला एमां आपणे खाटुं दહીં उमेरीए छीए मोटो चमचो भरीने। तमारी पासे मोळुं दહીં होय तो थोडुं वधारे नाखवुं। साथे हूँ अहीं मारी पासे आदू मरचानी पेस्ट तैयार है तो ये उमेरूँ छूँ अने बिल्कुल पाणी नाख्या वगर एने हूँ क्रश करी लऊं छूँ। तो अहीं कन्सिस्टन्सी तमे जोई शको छो। आनाथी पतली कन्सिस्टन्सी राखवी नहीं तो इडली बरोबर थशे नहीं। हवे एमां उमेरवाना शाकभाजीमां मैं अहीं लीधा छे केप्सिकम, कांदा, टामेटा, वटाणा अने गाजर। आ बधी वस्तुओने एक साथे हूँ चॉपर में नाखीने चॉप करी लऊं छूं। शाकभाजी तमारी पसंदना तमे कोई पण नाखी शको छो। तो अहीं शाकभाजी मैं चॉप करी लीधा छे अने एने खूब ज झीणा में चॉप कर्या छे। हवे एने बेटरनी अंदर आपणे एड करी लईशुं। मित्रों, आपणे अहीं बहु मसालानो उपयोग करवाना नथी। बिल्कुल सिम्पल अने ओछामां ओछा मसालानो उपयोगथी आ इडली बनाववाना छीए। तो अहीं हवे आपणे कोथमीर उमेरीशुं। जो तमने लसण पसंद होय तो आ स्टेज पर लीलू के सूकું लसण पण तमे एड करी शको छो। हजी आपणे मीठुं एड नथी कर्युं तो स्वाद प्रमाणे मीठुं पण नाखी लईशुं। बीजी बाजु स्टीमर में मैं इडली स्टेन्ड में इडली ने डिश ने ग्रीस करी अने गरम थवा मूकी दीधी छे। अहीं शाकभाजी आपणे बरोबर मिक्स करी लईए अने आ स्टेज पर आपणे एने चाखी अने मीठुं के मरचुं जे पण कंई वधघट होय तेने आपणे सेट करी लईशुं। हवे हूँ अहीं 1/2 चमची ईनो नाखुं छुं अने एने एक्टिवेट करवा माटे उपर 1/2 चमची जेटલું हूँ पाणी एड करूँ छुं अने एने फटाफट हलावी दईशुं। बीजी बाजु जे ग्रीस करवा आपणे इडलीने स्टेन्ड मूक्युं छे ते पण गरम थई गयुं छे। तो आपणे ईनोने बरोबर मिक्स करी अने तरत ज आ स्टेन्डनी अंदर इडलीमां आपणा बेटरने सेट करी लईशुं अने एने लगभग 12 થી 15 मिनिट आपणे थवा दईशुं। बीजी बाजु चटनी बनाववा मैं अहीं छोलेला चणा, अड़दनी दाळ શેકેલી, सूकું કોપરું लीधुं छे। લીલા मसालामां अहीं मरचां, आदू, कोथमीर, લીમડાના પાન અને ફુદીનાના પાન લીધા છે। આ બધી વસ્તુઓને આપણે એક મિક્સરના બાઉલની અંદર લઈ લઈશું। તમારી પાસે લીલું કોપરું હોય તો તમે એનો ઉપયોગ કરો તો પણ ખૂબ જ સરસ લાગે છે। મિત્રો, ચટણી અલગ અલગ રીતે बनती होय छे। तमने जे प्रमाणेनी पसंद होय ए प्रमाणेनी तमे बनावी लो। साथे हूँ अहीं छाशनो उपयोग करूँ छूं। तमारी पासे छाश न होय अने दહીં होय तो दહીં अने पाणीनो उपयोग करी लेवो। साथे मीठुं एड करीए छीए। आमां पण आपणे बीजा कोई खास मसाला एड करता नथी, एटले के मैं आमां લીંબુ के खांडनो उपयोग कर्यो नथी। हवे एक बाउलनी अंदर आपणे आ चटनीने ट्रांसफर करी लईए। मित्रों, आ चटनी घर में जे कई अवेलेबल हतुं तेमांथी बनावेली छे, परंतु एनो टेस्ट खूब ज मस्त है। जरूर एक बार ट्राय करजो। अहीं तेल गरम करी लीधुं छे अने आपणे चटनीने वघारीए छे। साथे राई उमेरी छे, थोड़ी हींग उमेरी लईए अने थोड़ा લીમડાના પાન उमेरीशुं। वघार वगर चटनीनो टेस्ट अधूरो कहेवाय। तो अहीं आपणे वघार करी लीधो छे अने बरोबर वघारने मिक्स करी लईशुं। बीजी बाजु आपणे स्टीमरमां जे इडली मूकी छे ए पण लगभग थई गई छे। तो तमे जोई शको छो आपणी इडली तैयार थई गई छे अने अहीं मैं इडली काढी लीधी छे। तमने आ इडली खूब नजीकथी हूँ बतावुं छुं। तोड़ीने पण हूँ बतावीश के केटली स्पोंजी इडली बने छे। आमां मैं बिल्कुल चोखानो के सोजीनो उपयोग कर्यो नथी।
છતાં પણ આ ઇડલી ખૂબ જ સરસ, એકદમ સોફ્ટ અને સ્પોન્જી છે. તમે જોઈ શકો છો. જે લોકો ડાયટિંગ કરે છે એના માટે ટેસ્ટી વસ્તુ ખાવા માટે આ એક સરસ ઓપ્શન છે. તો આ ઇડલીને તમે ચટણી સાથે, કેચઅપ સાથે કે દહીં સાથે એન્જોય કરી શકો છો. બાળકો માટે પણ ખૂબ જ હેલ્ધી છે. વિટામિનથી ભરપૂર અને પ્રોટીનથી ભરપૂર આ ઇડલી છે. મિત્રો, જો રેસીપી પસંદ આવી હોય તો લાઈક, શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું ન ભૂલતા. અને તમને રેસીપી કેવી લાગી એ જરૂર કોમેન્ટ બોક્સમાં જણાવજો. ફરી મળીશું આવી જ કોઈ મસ્ત વાનગી સાથે. ત્યાં સુધી ટેક કેર. બાય બાય.